जय जगन्नाथ वेलकम टू माय चैनल B.E.D लर्न इन ओडिया। आज पढ़ा आम एनवायरमेंटल एजुकेशन unit-3 4 सेमिस्टर रेन वाटर हार्वेस्टिंग। रेन वाटर हार्वेस्टिंग माने कौन, आम केमिति वर्षा पानी को वर्षा जल को केमिति संरक्षित रखिपर संरक्षण कर रखिपर एवं परे आमे ताको यूज करिपरिबा से विषय आम पढ़ा एवं रेन वाटर को केमिति हार्वेस्टिंग करा जाए को उपाय ताको आमे पढ़ा स्टार्ट करवा। The rainwater harvesting is the simple process or a technology used to conserve rainwater by collecting, storing, conveying and purifying of rainwater that runs off from rooftops, parks, roads, open grounds, etc. for later use. rainwater harvesting is the simple process. यहाँ एते बेसी किसी टेक्नोलोजी यूज करिया पड़े गोटे नॉर्मल प्रोसेस रेन वाटर को आम हार्वेस्टिंग करिपरिबा। जोटा जो वाटर गुड़ा आमर जमती कि रन अफ माने बही जाउची जो पानी गुड़ा छात उपर रूफटॉप छात उपर है पार्क रोड से जो वर्षा पानी जोटा बही जाउची ताको आमे ताको कंजर्व केमती करी रखी परिबा एवं आफ्टर परे ताको केमती आमे यूज करि परिबा ताको कहबा आमे रेन वाटर हार्वेस्टिंग। द कांसेप्ट ऑफ वाटर हार्वेस्टिंग इज नॉट न्यू फॉर इंडिया। ये जो कांसेप्ट रेन वाटर हार्वेस्टिंग टा इंडिया पाई नुआ नुहे, बहुत आगुरु वाटर हार्वेस्टिंग करा जाउछि इंडिया रे। वाटर हार्वेस्टिंग टेक्निक्स हैड बीन डेभलप्ड सेंचुरीज एगो, एटा गोटे सेंचुरी आगुरु मध्य एटा स्टार्ट हेलानी। कॉन्शियस कलेक्शंस एंड स्टोरेज ऑफ रेन वाटर टू कैटर टू डिमांड्स ऑफ वाटर फॉर ड्रिंकिंग डोमेस्टिक पर्पज एंड इरिगेशन इज टर्म्ड आज रेन वाटर हार्वेस्टिंग। आउ रेन वाटर को आम हार्वेस्ट करी रखिले कौन आम ताकू पुणी लेटर आम कौन यूज करि परिबा, जेमति कि आम डोमेस्टिक पर्पज रे हो ताकू प्यूरीफाई करके ड्रिंकिंग भाव में यूज करवा हो, देन आफ्टर इरिगेशन पाई हो, आम विभिन्न काम पाई रेन वाटर को आम यूज करि परिबा। तो वाई हार्वेस्ट रेन वाटर, ये जो रेन वाटर को कहीं कौन पाई आम हार्वेस्टिंग करिकी कंजर्व करिकी रखिबा। देयर आर मेनी रीजन्स फॉर हार्वेस्ट रेन वाटर। बहुत कारण अच्छी जे अनेक गुड़िया कारण अच्छे। आम जानी जल ही जीवन बोली आम समस्ते कहते, जो पानी गुड़ा बही जाऊँगी ताकू आम जदि रखिपर ताहले तार बहुत गुड़े यूज आम करिपरिबा। बहुत गुड़े कारण कौन आम जानिबा। टू रिड्यूस सॉइल एरोजन, जोटा आम जदि सेटार करिपरिबा जो जगार वर्षा प्रबल होची गछ नाही सेठी जेमति सॉइल एरोजन माटी धोई जाउची ताकू आम रखिपरिबा। देन टू कंजर्व सरफेस वाटर, आ सरफेस वाटर जोटा आमर ताकू ऊपर जो पानी गुड़ा रोची से पानी को केमती आम रखिपरिबा। टू इनकलकेट ए कल्चर ऑफ वाटर कंजर्वेशन, इट कैन प्रोवाइड अराउंड 50% ऑफ ए फैमिली वाटर नीड। पानी आमर बहुत फैमिली जिते सब नीड्स रोची, जमती कि आम सफा हो आमर बहुत सब बेले आमर पानी आवश्यक अच्छे, खाली पीवा नुहे सफा गाधेबा रोसई और डोमेस्टिक पर्पज रे विभिन्न जगह यूज इंडस्ट्रियल पर्पज रे यूज होची। तेणु पानी आमर सब बेले इरिगेशन पाई दरकार, सब बेले आमर दरकार, से आम को रखिबा। देन यूजेसेस ऑफ रेन वाटर कौन, रिचार्ज अंडरग्राउंड वाटर, गार्डनिंग, ड्रिंकिंग पर्पज, फॉर इरिगेशन पर्पज, लाइफ स्टॉक। आम पढ़िले रेन वाटर को जगार आम यूज कर गार्डनिंग पाई हो, आम रिचार्जिंग अंडरग्राउंड वाटर हो, देन इरिगेशन पर्पज रे हो, लाइफ स्टॉक बा वन्य जंतु मानक पाई कि हो, पानी आमर सब प्रत्येक जगार आम तार आवश्यक रही। देन हाउ कैन वी हार्वेस्ट रेन वाटर, यही रेन वाटर को आम किपरि भाव में हार्वेस्टिंग करवा ताकू पढ़िबा। ब्रॉडली देयर आर टू वेज ऑफ हार्वेस्टिंग रेन वाटर, दीटा वे रे हार्वेस्टिंग करा जाउची रेन वाटर को। प्रथम हैला सरफेस रन ऑफ हार्वेस्टिंग, जोटा आमर आम नॉर्मली गाँ साइड रे आम देखिबा जोटा रूरल एरिया मानकर एते सीमेंटिंग ऊपरटा हेई न थाए, जहा द्वारा कौन हुए ना जो वर्षा जलटा कौन हुए सेटा माटी तलू को पलाए एवं बोही जाउथिबा रेन वाटर जोटा जोटी बोही जाउची जोटा सेही पानी को जो आम हार्वेस्ट करी रखिबा ताकू कहती सरफेस ऑफ रेन वाटर। देन रूफटॉप रेन वाटर हार्वेस्टिंग कौन, छात ऊपर आम केमती पानी को कंजर्व करी रखिपरिबा तापरे आम ताकू यूज करिबा, सेटा हैला रूफटॉप रेन वाटर हार्वेस्टिंग। देन सरफेस रन ऑफ हार्वेस्टिंग कौन ता विषय आ भल भाव टे जानिबा। इन अर्बान एरियाज रेन वाटर फ्लोज आवे आज सरफेस रन ऑफ, जदि अर्बान एरियाज माने अच्छंती
ये जो रेन वाटर कौन हुए फ्लोज अवे फ्रॉम द सरफेस रन ऑफ दिस रन ऑफ कुड बी कट एंड यूज फॉर रिचार्जिंग aquifers बाय अडॉप्टिंग अप्रोप्रिएट मेथड। ये जो रेन वाटर जोटा आम अर्बन एरिया रे पानी एते तो ऊपर रहे सेटा तो एते माटी तल को शोषी नहीं पारे तेणु ताकू केमती आम हार्वेस्टिंग करके रखिबा गोटे अप्रोप्रिएट मेथड ताकू आम रखिबा द्वारा आम बहुत गुड़े तार काम यूज कर। देन रूफटॉप वाटर हार्वेस्टिंग इट इज ए सिस्टम ऑफ कैचिंग रेन वाटर वेयर इट फॉल्स। आपको कौन जोटी रेन वाटर बोही जाऊँगी सेठू छात उपरे वर्षा भी होची तेणु ताको सेठू केमती आम पानीटा कलेक्ट करी रखिबा सेटा रूफटॉप रेन वाटर हार्वेस्टिंग इट फॉल्स। हाँ, इन रूफटॉप हार्वेस्टिंग द रूफ becomes catchments and the rainwater collected from the roof of the house or building। ये जो रेन वाटर टा हाउस और रूफ ऑफ द हाउस और बिल्डिंग जोटा कलेक्ट कर रखा। दिस मेथड इज लेस एक्सपेंसिव एंड वेरी इफेक्टिव। ये छात उपर पानी को आम जदि सफा करके कलेक्ट कर रखिपर देन इट इज लेस एक्सपेंसिव बेसी खर्च नुहे और वेरी इफेक्टिव। देन कंपोनेंट्स ऑफ द रूफ टॉप रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम कौन कौन कंपोनेंट्स आम यूज कर रेन वाटर हार्वेस्टिंग। प्रथम है कैचमेंट। कैचमेंट द एक्शन ऑफ कलेक्टिंग रेन वाटर। कैचमेंट माने है आम रेन वाटर को जो कलेक्ट कर रखा ताकू कौन दिया। देन ट्रांसपोर्टेशन देन तापर है फर्स्ट फ्लश देन फिल्टर। कैचमेंट एरिया कौन the surface that receives rainfall directly is the catchment of rainwater harvesting system। जोटा डायरेक्टली रेनवाटर को आम कलेक्ट कर रखिपर ताको कहबा कैचमेंटिक सिस्टम। इट मे बी टेरास कटियार्ड पेव्ड और ओपन ग्राउंड। एटा को भी जगह टेरास हो पारे आम कटियार्ड हो पारे और ओपन ग्राउंड ताको आम डायरेक्ट कलेक्ट कर रखा। देन ट्रांसपोर्टेशन क्या कहते रेनवाटर फ्रॉम रूफटॉप शुड बी कैरिड थ्रू डाउन टेक वाटर पाइप्स और ड्रेन्स टू स्टोरेज और हार्वेस्ट सिस्टम। ट्रांसपोर्टेशन है जोटा आम पाइप द्वारा और पाइप द्वारा जो पानीटा आम कलेक्ट कर रखा ताकू आम कह रूफटॉप रू पाइप कनेक्ट करथिबा से माध्यम दे जो पानीटा आसिकी कलेक्ट होगी रहिबा ट्रांसपोर्टेशन। देन पाइप शुड बी यूवी रेजिस्टेंस और ऑफ रिक्वायर्ड कैपेसिटी। जो पाइपटा सेटा भल पाइप होता दरकार एवं ता माध्यम आम केमती पानीटा को कलेक्ट कर रखिबा। देन फास्ट फ्लश इज ए डिवाइस यूज टू फ्लश ऑफ वाटर रिसीव्ड इन फास्ट शावर। द फर्स्ट शावर ऑफ रेन need to be flushed up to avoid contaminating storable or rechargeable water by probably contaminants of the atmosphere and the catchment roof। प्रथम हूँ जो पानीटा आम फर्स्ट आसो सेटा तो एत बेसी भल न थाए तेणु से पानी को आम केमती इनप्योर अनक्लीन भी थाए एसिड रेन भी हो पारे तो ताकू आम फास्ट ताकू छाड़ीदेवा से परिष्कार कलापर तापर नेक्स्ट पानी को आम कलेक्ट करके रखा। इट विल बी हेल्प इन क्लीनिंग ऑफ स्लिट द मटेरियल डिपोजिटेड ऑन द रूफ ड्यूरिंग ड्राई सीजन। प्रोविजन्स ऑफ फर्स्ट रेन सेपरेटर शुड बी मेड एट आउटलेट ऑफ ईच ड्रेन पाइप। ये कौन होता है जो स्लिट आम छात उपर अन्य वर्षा तो सब होनी तो अदर सीजन जो बाली हो सैंड हो सॉइल मड ये सब जो स्लिट पड़ी थाए छात तो ताको आम क्लीन कलापर नेक्स्ट पानी को आम कलेक्ट करवा। देन आफ्टर फिल्टर्स आर यूज्ड फॉर ट्रीटमेंट ऑफ वाटर टू इफेक्टिव रिमूव turbidity color and microorganism। then filter are used for treatment of water। फिल्टर आम कहीं यूज करती रिमूव आम करवा जोटा अनक्लीन लिक्विड आमर वाटर जो अनक्लीन और माइक्रो ऑर्गेनिज्म एनी माने कलरलेस जोड़ा तो थाए तो ताको आम केमती अलग करवा से आम फिल्टर यूज कर। नॉर्मली आम घर भी फिल्टर यूज करते तेणु से फिल्टर यूज करवा दरकार। इम्प्योर वाटरटा आमर सेपरेट हो जाए तो प्योर वाटर को आम यूज करते। आफ्टर फर्स्ट फ्लशिंग ऑफ रेनफॉल वाटर शुड पास थ्रू फिल्टर तापर फर्स्ट फ्लशिंग पर आमर वाटरटा फिल्टर देकी आसे। देन देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ फिल्टर्स इन practice but basic functions is to be purify
प्यूरीफाए वाटर। तो आमर तो फिल्टर अनेक गुड़े काम अच्छे किंतु फिल्टर आम जब से भाया कनेक्ट कर रखी तो फिल्टर पानीटा फिल्टर देके आसिले माने फिल्टरिंग होके आसिले तो भल पानीटा आम यूज कर आम फ्रेश वाटरटा पाइबा ताको यूज आम कर देन यहाँ थिला आमर रेन वाटर हार्वेस्टिंग यूनिट 3 4 सेमिस्टर एनवायरमेंटल एजुकेशन बुक्र एग्जाम तो पाखे आसूसी तेणु मुझे आशा करुँची वीडियो तुम मानक भल लगे जदि भल लगे तुमको हेल्पफुल हम बोली मुझे आशा करुँची जदि भल लगे देन प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू ऑल। जय जगन्नाथ।